वेलकम टू IGM कोचिंग इंस्टीट्यूट। दोस्तों हम जानेंगे यहाँ पर हमारा सेट नंबर 14 होगा। जैसे कि आपको पता है कि यहाँ पर डेली 50 क्वेश्चन इस चैनल पर जनरल साइंस की डिस्कस किए जा रहे हैं, चाहे वो रेलवे ग्रुप डी हो, चाहे वो ASM हो, चाहे वो लोको पायलट हो और अन्य कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो। दोस्तों हर प्रकार की कॉम्पिटिटिव एग्जाम में हमारी जनरल साइंस पूछी जाती है, तो आपको पता होगा, तो जान लेते हैं। जो व्यक्ति हमारा नया है चैनल पर, मैं उससे करूँ गुजारिश कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक जरूर कर दें दोस्तों, क्योंकि मैं आपके लिए डेली इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आता हूं, जैसा कि आपको पता है। तो जान लेते हैं। क्वेश्चन पहला, LPG में कौन सा गंधीय पदार्थ प्रयोग होता है। दोस्तों हमारा जो LPG है, इसमें हमारी इसको गंध का पता लगाने के लिए इसमें क्या मिला जाता है बताना है हमें। तो यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं, एथिल मरकैप्टन या फेनल मरकैप्टन या सल्फर या हाइड्रोजन सल्फाइड। दोस्तों हम लोग मिलाते हैं इसमें एथिल मरकैप्टन, ठीक है। दोस्तों इसका हमारा LPG का फुल फॉर्म होता है लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, और हमारा इसमें ब्यूटेन 90% से अधिक होता है, तो आपको पता होगा। तो आंसर हो जाएगा यहाँ हमारा A। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा रबर के वल्कनाइजेशन में प्रयोग किया जाता है। दोस्तों जो सल्फर होता है हमारा, ये हमारा रबर में मिलाया जाता है, इससे कठोर होती है रबर, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा हमारा सल्फर, जैसा कि आपको ऑप्शन C दिख रहा होगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, आंख के किस भाग पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है। दोस्तों हमारी जो आंख होती है, ये हमारी जो हमारा इसका दान किया जाता है वो हमारा कॉर्निया किया जाता है, ठीक है। और हमारा इसमें पूछा गया है प्रतिबिंब बनने का, तो प्रतिबिंब बनता है हमारा दृष्टिपटल पर। इसे बोलते हैं हम लोग हिंदी में दृष्टिपटल और अंग्रेजी में रेटिना बोलते हैं, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा हमारा दृष्टिपटल पर हमारा आंख का प्रतिबिंब बनता है। वो कैसा बनता है, वास्तविक उल्टा बनता है, ये याद रखना है हमको, इंपॉर्टेंट है ये हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कास्टिक सोडा का रासायनिक नाम क्या है। तो दोस्तों कास्टिक सोडा का हमारा रासायनिक नाम होता है हाइड्रोजन सोडियम हाइड्रोक्साइड, जैसे कि आपको ऑप्शन C दिख रहा होगा, सोडियम हाइड्रोक्साइड इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, पेनिसिलिन किससे प्राप्त होता है। दोस्तों पेनिसिलिन हमारी जो कवक होता है एक, उसका नाम होता है पेनिसिलियम। जैसा इसका नाम है ऐसा ही उसके कवक का नाम है, याद रखना है हमको, इससे ये आपको आसानी से याद रहेगा। जैसा इसका नाम है ऐसे ही उसके कवक का नाम होता है, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर B। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, फिटकरी का सूत्र क्या है दोस्तों। तो हम लोग ने 10 में पढ़ा होगा फिटकरी का सूत्र, तो याद होगा आपको K2SO4 Al2SO4.24H2O, जो कि आपको 6वें का B आंसर दिख रहा होगा, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा यहाँ हमारा B। ये सब ने हमारा जब 10 पास किया होगा तब जरूर पढ़ा होगा, और अब तो हम लोग इसको याद करते ही हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, डिप्लोपिया नामक बीमारी मानव के किस अंग से संबंधित है। दोस्तों डिप्लोमिया किसको होती है, हमारा जो कौन सा अंग इससे प्रभावित होता है, तो हमारा होता है आंख। आंख का दोस्तों एक आपको और दूसरा बीमारी होती है, उसका नाम है ट्रोकोमा, या फिर और सी हमारे बहुत सी बीमारी हैं, जैसे मायोपिया, हाइपरमायोपिया, ये हमारी आंख से संबंधित बीमारी हैं। और नेक्स्ट हमारा करंट की बात है हमारा, कि अभी हमारा भारत ट्रोकोमा जो बीमारी होती है आंख की, इससे मुक्त हो गया है, याद रखना है हमको। तो दोस्तों हम आपको करंट भी यहाँ पर लेके आने वाले हैं, जैसा कि आप लोग कहेंगे तो हम लोग यहाँ पर करंट का वीडियो भी अपलोड हो जाएगा, जो कि आपको बेस्ट से बेस्ट करंट यहाँ पर उपलब्ध कराई जाएगी। तो आंसर होगा यहाँ हमारा आंख। स्याही बनाने में कौन सा अम्ल काम में लाया जाता है। दोस्तों जो स्याही होती है हमारी, उसमें पूछा गया है कौन सा अम्ल काम में लाया जाता है, तो वो होता है हमारा फ्यूमेरिक अम्ल, ठीक है। जैसा कि आपको ऑप्शन D दिख रहा होगा, तो आंसर हो जाएगा हमारा D। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, बिना सल्क वाली मछली कौन सी है दोस्तों। तो बिना सल्क वाली मछली होती है कैटफिश, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा यह हमारा B। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, C6H8O6 हमारा कौन से विटामिन का अनुसूत होता है दोस्तों। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये हमारा, विटामिन A, फिर विटामिन B, विटामिन C, विटामिन D। तो आंसर हो जाएगा इसमें हमारा विटामिन C, ठीक है। इसका नाम हमारा रासायनिक नाम स्कर्विक अम्ल है। आपको पता होगा विटामिन C की कमी से हमारे मसूड़ों में जो खून आने लगता है, और स्कर्वी होती है विटामिन C की कमी से। तो ये आपको कोरंडम, कैलोमीन, किराइजेराइड और अर्जेंटाइड। दोस्तों अर्जेंटाइड होता है, इससे हम लोग इसका आसानी से पता लगा सकते हैं। अर्जेंटाइड हमारा किसका एक्स होता है, चांदी का एक्स होता है, ठीक है। तो आपको चांदी यहाँ दिख रहा होगा, तो हमारा इसका आंसर 11 का, हमारा 11 का आंसर हो जाएगा B, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, घेंगा जिसे हम अंग्रेजी में ग्वाटर बोलते हैं, कभी कभी घेंगा की जगह ग्वाटर डायरेक्ट आ जाता है, तो याद रखना है। जो हमारा घेंगा होता है इसको अंग्रेजी में ग्वाटर बोलते हैं, ठीक है। घेंगा ग्वाटर किस ग्रंथि की बढ़ने के कारण होता है। दोस्तों हमारी जो यहाँ पर गर्दन के ऊपर होती है उसका नाम होता है हमारा कौन सी ग्रंथि,
थायराइड ग्रंथि, ठीक है। इसको हिंदी नाम होता है इसका अवटु ग्रंथि, ठीक है। अंग्रेजी में नाम होता है इसका थायराइड ग्रंथि। तो आंसर हो जाएगा हमारा अवटु या अंग्रेजी में थायराइड, ठीक है। ये हमारा घेंगा किस ग्रंथि के बढ़ने के कारण होता है, तो अवटु के कारण होता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है सेरेबेलम निम्नलिखित में से किसका भाग है। दोस्तों सेरेबेलम होता है हमारा मस्तिष्क का भाग होता है एक सेरेबेलम। हमारा क्वेश्चन है इंसुलिन हार्मोन की खोज किसने की थी। तो दोस्तों इंसुलिन हार्मोन की खोज हमारी वेटिंग एंड बेस्ट ने की थी। और सन आपको पता हो तो आप कमेंट कीजिएगा, ठीक है। हमको सन याद नहीं आ रहा है अभी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है विक्षेपण में किस रंग का विचलन सबसे अधिक होता है। दोस्तों हमारा जो प्रिज्म होता है उसमें हमारा विक्षेपण में सबसे अधिक रंग पूछा गया है यहाँ पर, तो हम यहाँ आंसर हो जाएगा हमारा बैगनी। सबसे अधिक हमारा विचलन होता है बैगनी रंग का, ठीक है। और सबसे कम होता है लाल रंग का। और पता होगा सबसे ज्यादा तरंग दैर्घ्य हमारी लाल रंग की होती है, ठीक है। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर हैजे के टीके की खोज किसने की थी दोस्तों, तो रॉबर्ट कोच ने की थी। और आपको पता होगा कि रोनाल्ड रोस ने क्या किया था, हमारी मलेरिया की खोज की थी, ठीक है। मलेरिया के टीके की खोज की थी, याद होगा आपको। और क्रिस्टियन बर्नार्ड ने हमारा हृदय का प्रत्यारोपण किया था, और ये हमारी दक्षिण अफ्रीका की थी, याद होगा आपको। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है मानव शरीर का सामान्य तापमान होता है दोस्तों, तो मानव शरीर का हमारा तापमान सेल्सियस में होता है 36.9 सेल्सियस। तो आंसर हो जाएगा 17 का बी, ठीक है। और अगर फ़ारेनहाइट में पूछा जाए तो हमारा 98 फ़ारेनहाइट होता है, आपको पता होगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है खेरा रोग किस फसल में होता है। दोस्तों हमारा जो खेरा रोग होता है ये हमारी कौन सी फसल में होता है, आपको पता होगा। तो ये हमारा धान में होता है, ठीक है। जस्ते की कमी से होता है हमारा ये, तो आंसर हो जाएगा ये हमारा धान। 1 किलोग्राम सेंटीमीटर स्क्वायर दाब समतुल्य है दोस्तों, तो ये हमारे किसके बराबर है, 0.01 बार के, या फिर 1.0 बार के, या 10.0 बार के, या 100.0 बार के। तो दोस्तों इसमें 19 में आंसर हो जाएगा हमारा बी, ये 1 बार के बराबर होता है, ठीक है, इसका दाब समतुल्य। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है रानीखेत बीमारी किससे संबंधित है दोस्तों, तो रानीखेत बीमारी हमारी मुर्गियों से संबंधित है, ये हमारी वायरस से होती है। तो आंसर हो जाएगा 20 का हमारा ए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है पृथ्वी के निकटतम दूरी पर स्थित ग्रह है, तो सबसे पृथ्वी के निकटतम दूरी पर ग्रह हमारा कौन सा है, तो वो हो जाएगा हमारा शुक्र, ठीक है। शुक्र को हम लोग पृथ्वी की भागिनी, सबसे चमकीला ग्रह, भोर का तारा, सांझ का तारा, ये सब लोग हम लोग इसको बोलते हैं। और शुक्र का कोई उपग्रह नहीं है, आपको पता होगा। बुध और शुक्र 2 ऐसे ग्रह हैं जिनके कोई उपग्रह नहीं है, तो आंसर हो जाएगा यहाँ हमारा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिनकोना पौधे के किस भाग से कुनैन प्राप्त किया जाता है। तो जो सिनकोना होता है हमारा जो पौधा, उसके हमारे जो तने की छाल से हमें कुनैन प्राप्त होता है। ये कुनैन हमारी क्या होती है, ये हमारी मलेरिया की दवाई होती है, आपको पता होगा। तो 22 का आंसर हो जाएगा हमारा यहाँ पर ए। निम्न में से किसमें विटामिन सी की मात्रा सर्वाधिक होती है। दोस्तों यहाँ पूछा गया है विटामिन सी की मात्रा, ठीक है। तो विटामिन सी की मात्रा हमारी यहाँ पर ऑप्शन अकॉर्डिंग हमारी संतरा में होगी, लेकिन हमारी यहाँ पर सबसे ज़्यादा हमारी विटामिन सी की मात्रा हमारी खट्टे पदार्थ में विटामिन सी पाया जाता है, आपको पता होगा। तो यहाँ पर संतरा ऑप्शन के अकॉर्डिंग आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है इंसुलिन का उत्पादन किया जाता है आइलेट्स ऑफ लेगरिस द्वारा, पीयूष ग्रंथि द्वारा, थायराइड ग्रंथि द्वारा, या फिर एड्रिनल ग्रंथि द्वारा। दोस्तों मैंने आपको बताया था कि जो हमारा अग्नाशय होता है इसमें 3 प्रकार की कोशिकाएं होती हैं, अल्फा बीटा गामा। जो बीटा कोशिकाएं होती हैं वो हमारी इंसुलिन का स्रावण करती हैं लैंगरहैंस की दीपिकाओं द्वारा। तो आंसर हो जाएगा यहाँ हमारा ए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है यहाँ पर उस वैज्ञानिक का नाम बताइए जिसने यह खोज की थी कि मलेरिया प्लाज्मोडियम नामक परजीवी से होता है। दोस्तों मैंने इससे पहले बताया था आपको, अभी ही बताया था आपको। यहाँ पर जो आपको ये क्वेश्चन दिख रहा होगा इसमें बताया था मैंने आपको इस वाले में रोनाल्डो रॉस ने। तो आंसर हो जाएगा इसमें रोनाल्डो रॉस। सर रोनाल्डो रॉस ने सब प्रथम बताया था कि यह मलेरिया इससे होता है प्लाज्मोडियम नामक परजीवी से, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा 25 का हमारा यहाँ पर सी। और मशरूम हैं ये हमारे क्या हैं, शैवाल हैं, या नग्नबीजी विकृत बीज हैं, या फफूंद हैं, या फिर गांठदार जड़ें हैं। दोस्तों हमारे ये हमारे हैं फफूंद है, ठीक है, ये हमारे फंगी हैं। तो आंसर हो जाएगा यहाँ हमारा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा एक वर्धांत जिसे बोलते हैं हम लोग इंग्लिश में कलर ब्लाइंड पुरुष का विवाह एक समान स्त्री से होता है जिसके माता पिता की दृष्टि भी समान थी, उनके बच्चों की निम्नलिखित में से कितने प्रतिशत की वर्धांत होने की संभावना है। तो दोस्तों इसमें आंसर होगा यहाँ हमारा 0%, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है पारिस्थितिक तंत्र की संकल्पना को प्रस्तावित किया था डी टेलन ने,
या फिर ई ईटिंग गटन ने या फिर डी आर स्टूडेंट ने या टॉन्सिलिन ने। दोस्तों सबसे पहले पारिस्थितिकी तंत्र की संकल्पना हमारी टॉन्सिलिन ने दी थी, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा यहाँ हमारा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर डॉप्सन इकाई का प्रयोग किया जाता है। तो डॉप्सन इकाई का उपयोग हम लोग उज्ज्वल परत की मोटाई नापने के लिए करते हैं, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा यहाँ हमारा सी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है थैलेसीमिया के रोगों में मानव शरीर में संश्लेषण की क्षमता नहीं रखता है विटामिन डी की, हार्मोन की, हीमोग्लोबिन की या प्रोटीन की। दोस्तों 30 में आंसर हो जाएगा यहाँ हमारा सी। इसमें हीमोग्लोबिन की हमारी क्षमता नहीं रखता है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा कार चलाते समय अपने पीछे के यातायात को देखने के लिए आप किस प्रकार के दर्पण का उपयोग करेंगे। तो दोस्तों यहाँ हमारा करना चाहेंगे, ठीक है। तो यहाँ हमारा आंसर हो जाएगा उत्तल दर्पण, ठीक है। उत्तल दर्पण की क्वालिटी ये होती है कि सब वो पीछे बहुत ही दूरी का वो क्षेत्र कवर करता है, लेकिन वो छोटा प्रतिबिंब बनाता है, ठीक है। तो आपने देखा होगा साइड क्लासों में उत्तल लेंस यूज होता है, ठीक है। तो 31 का आंसर हो जाएगा यहाँ हमारा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर निम्न में से कौन सी धातु बिजली की सबसे अधिक सुचालक है। दोस्तों जो चांदी होती है हमारी एजी होती है, जो हमारी चांदी होती है वो हमारी ऊष्मा की और विद्युत की सबसे सुचालक धातु है, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा यहाँ हमारा बी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है भोपाल में ऋषि गैस का नाम क्या है। तो वो मिथाइल आइसोसाइनेट थी, जो हमारी कार्बाइड फैक्ट्री में से ऋषि थी, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा यहाँ हमारा मिथाइल आइसोसाइनेट, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा यहाँ हमारा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा इंपॉर्टेंट है गुरुजल क्या है। दोस्तों जो गुरुजल होता है बताना है क्या है, ऑक्सीजन प्लस हैवी हाइड्रोजन, ये याद रखना है, यही आंसर आ जाएगा हमारा। ऑक्सीजन प्लस हैवी हाइड्रोजन को हम लोग गुरुजल बोलते हैं, ठीक है। और हमारा गुरुजल हमारा जो अनुसंधान है हमारा मुंबई में है, ठीक है, याद रखना है हमको। अग्निशमन जिसे हम लोग फायर अग्निशमन में कौन सी गैस काम आती है। दोस्तों वो कार्बन डाइऑक्साइड होती है जो अग्निशमन में रहती है और चूर्ण रहता है हमारा, उसका हमें नाम नहीं आ रहा है कौन सा चूर्ण रहता है, उससे हम लोग आग बुझा सकते हैं, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा यहाँ हमारा ए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कौन सी परिस्थिति में चंद्रग्रहण होता है। दोस्तों हमें बताना है चंद्रग्रहण कौन सी परिस्थिति में होता है। तो वो होता है हमारा नवचंद्र में, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा यहाँ हमारा बी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है हल्दी के पौधे का खाने लायक हिस्सा कौन सा होता है। तो हल्दी का हम लोग खाते हैं प्रकंद, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा यहाँ हमारा प्रकंद। आंसर आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है सामान्य ट्यूबलाइट में कौन सी गैस भरी होती है। दोस्तों तो सामान्य ट्यूबलाइट में हमारी आर्गन के साथ पारा भरा रहता है। तो ऑप्शन आपको दिख रहा होगा आर्गन के साथ मर्क्यूरी पेपर, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा यहाँ हमारा 38 का सी, ठीक है। आर्गन के साथ मर्क्यूरी पेपर भरा रहता है, तो आंसर हो जाएगा यहाँ हमारा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है मनुष्य के शरीर में पसलियों के कितने जोड़े होते हैं। दोस्तों अब यहाँ पूछा गया है पसलियों के जोड़े, तो जोड़े होते हैं हमारे 12। तो आंसर हो जाएगा यहाँ हमारा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सी मिश्र धातु नहीं है। अब बताना है यहाँ पर मिश्र धातु कौन सी नहीं है, स्टील या ब्रॉन्ज या पीतल या तांबा। तांबा हमारे यहाँ पर मिश्र धातु नहीं है, ठीक है। पीतल हमारी मिश्र धातु है, स्टील हमारी मिश्र धातु है, ब्रॉन्ज हमारी कांसा हमारा मिश्र धातु है, ठीक है। लेकिन तांबा हमारा मिश्र धातु नहीं है। भूतुल्यिक कक्षा में संचार उपग्रह स्थापित करने की संभावना सबसे पहले किसने की थी। दोस्तों जो हमारे आर्थर सी क्लार्क थे, इन्होंने सबसे पहले भूतुल्यिक कक्षा में संचार उपग्रह स्थापित करने की सबसे पहले इन्होंने बात कही थी, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा यहाँ हमारा आर्थर सी क्लार्क, याद रखना है हमें। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्लोरोफिल प्रकाश के किस घटक को परावर्तित करता है। दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं बैगनी और रक्त, इंडिगो और नारंगी, नीला और रक्त, हरा। तो यहाँ 42 का आंसर हो जाएगा यहाँ हमारा डी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर कांच की कौन सी किस्म तापरोधी होती है। दोस्तों ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारा, ताप की कौन सी किस्म तापरोधी होती है, फ्लिंट कांच या बोतल कांच या फिर पायरेक्स कांच या हार्ड कांच। तो 43 का आंसर हो जाएगा हमारा सी, पायरेक्स कांच होती है जो हमारी तापरोधी होती है, ठीक है। और क्रुस्ट कांच से हमारे लेंस बनाए जाते हैं, आपको पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कृत्रिम उपग्रह के जरिए संचार के लिए किन तरंगों का उपयोग किया जाता है। दोस्तों कृत्रिम उपग्रह में संचार के लिए हम लोग रेडियो तरंगों का यूज करते हैं, क्योंकि इनकी, ठीक है। तो हमारे इसमें करते हैं हम लोग रेडियो तरंगों का यूज, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा 44 का हमारा यहाँ पर बी। अगर आपको इसमें कोई डाउट है तो आप कमेंट कीजिएगा, ठीक है। विलायकों में कौन सा आयनिक मिश्रण को विलीन करेगा, बेंजीन,
या साइक्लोहेक्सेन या ईथर या जल। तो 45 का आंसर हो जाएगा यहाँ हमारा सी, वो जल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर, निम्नलिखित मिश्रणों में से कौन सा Cl2 को खोता है यदि उसे वायु में छोड़ दिया जाता है, ठीक है। तो वो होता है हमारा CaOCl2, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा यहाँ हमारा डी। कच्ची गाजर किसका स्रोत है दोस्तों? विटामिन ए का। तो बिल्कुल विटामिन ए का स्रोत है, तो आंसर हो जाएगा यहाँ हमारा ए। अगर किसी की आंखों में कोई प्रॉब्लम होती है तो डॉक्टर वहाँ पर गाजर खाने के लिए बोलता है, क्योंकि उसमें विटामिन ए भरपूर मात्रा में पाया जाता है, ठीक है। तो ये याद रखना है। जो रतौंधी होती है इसमें भी हमारा विटामिन ए की कमी होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल रक्त कण किस में उत्पन्न होते हैं? हमारी तिल्ली में या फिर मज्जा में। बिल्कुल सही है, मज्जा में हमारे लाल रक्त कण जिसे हम लोग आरबीसी बोलते हैं, उसमें हमारा इसका निर्माण होता है, ठीक है। एक कृत में इसका विलय, इस एक कृत में ये हमारी खत्म होती है, ठीक है। अस्थि मज्जा में इसका निर्माण होता है, तो यहाँ पर हो जाएगा मज्जा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, दो वस्तुओं के मध्य कोणीय दूरी मापने के लिए कौन सा संयुक्त प्रयोग किया जाता है? अब पूछा गया है यहाँ पर दो वस्तुओं के मध्य कोणीय दूरी मापने के लिए सेक्सटेंस या टेलीस्टार या स्पीरोमीटर या फिर रिफ्रैक्टरोमीटर। तो दोस्तों यहाँ पर 49 का आंसर हो जाएगा हमारा ए। सेक्सटेंस से हम लोग ऊंचाई कोणीय दूरी नापते हैं, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर सेक्सटेंस। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर, लास्ट क्वेश्चन होगा ये, प्लास्टर ऑफ पेरिस प्राप्त किया जाता है दोस्तों। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस हमारा प्राप्त किया जाता है जिप्सम से, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा यहाँ हमारा डी। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा, इसकी आप प्रतिक्रिया कमेंट में दीजिएगा प्लीज। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें व्हाट्सएप फेसबुक पर, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें, क्योंकि यहाँ पर स्टडी से रिलेटेड वीडियो डलती रहती हैं। आपको पता होगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।